श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। लगे सवार न सकल सुर वाहन विविध विमान। होई सुगन मंगल सुबद करहे अबछरा गान। सब देवताओं ने अपने भांति भांति के वाहन और विमान सजाने लगे। कल्याणप्रद मंगल शकुन होने लगे और अप्सराएं गाने लगी। शिव ही शंभुगन करहि सिंगारा। जटा मुकुट अहि मोरु सवारा। कुंडल कंकन पहिर बयाला। तन विभूति पट कहरी छाला। शिव जी के गण शिव जी का श्रृंगार करने लगे। जटाओं का मुकुट बनाकर उस पर सांपों का मोर सजाया गया। शिव जी ने सांपों के ही कुंडल और कंकण पहने। शरीर पर विभूति रमाई और वस्त्र की जगह वागंबर लपेट लिया। ससिल लाट सुंदर सिर गंगा। नयन तीन उपबीत भुजंगा। गरल कंठ उर नर सिर माला। अशिव वेश शिव धाम कृपाला। शिव जी के सुंदर मस्तक पर चंद्रमा, सिर पर गंगा जी, तीन नेत्र, सांपों का जनेऊ, गले में विष और छाती पर नरमुंडों की माला थी। इस प्रकार उनका वेश अशुभ होने पर भी वे कल्याण के धाम और कृपालु है। कर त्रिशूल अरु डमरु बिराजा। चले बस चढ़ी बाजहि बाजा। देखी शिव ही सुर त्रय मुस्काई। बर लायक दुल्हनी जग नाही। एक हाथ में त्रिशूल और दूसरे में डमरू सुशोभित है। शिवजी बेल पर चढ़कर चले, बाजे बज रहे हैं। शिवजी को देखकर देवांगनाएं मुस्कुरा रही हैं और कहती है कि इस वर के योग्य दुल्हन संसार में नहीं मिलेगी। विष्णु विरंच आदि सुर भ्राता। चढ़ी चढ़ी वाहन चले बराता। सुर समाज सब भांति अनूपा। नहीं बरात दुल्ह अनुरूपा। विष्णु और ब्रह्मादि आदि देवताओं के समूह अपने अपने वाहनों पर चढ़कर बारात में चले। देवताओं का समाज सब प्रकार से अनुपम था, पर दूल्हे के योग्य बारात न थी। विष्णु कहा अस भी सी तब बोली सकल दिसराज। बिलग बिलग होए चलहु सब निज निज सहित समाज। तब विष्णु भगवान ने सब दिक्पालों को बुलाकर हंसकर ऐसा कहा, सब लोग अपने अपने दल समेत अलग अलग होकर के चलो। बर अनुराहि बरात न भाई। हंसे कर हऊ पुर जाए। विष्णु बचन सुनि सुर मुस्काने। निज निज न सेन सहित बिल गाने। हे भाई, हम लोगों की ये बारात वर के योग्य नहीं है, क्या पराए नगर में जाकर हंसी कराओगे। विष्णु भगवान की बात सुनकर देवता मुस्कुराए और वे अपनी अपनी सेना सहित अलग हो गए। मन ही मन महेश मुस्काही। हरि के बिंग वचन नहीं जाए। अति प्रिय वचन सुनत प्रिय के रे। भृंग ही पेरी सकल गन टेरे। महादेव जी यह देखकर मन ही मन मुस्कुराते हैं कि विष्णु भगवान के व्यंग वचन नहीं छूटते। अपने प्यारे विष्णु भगवान के इन अति प्रिय वचनों को सुनकर शिवजी ने भी श्रृंगी को भेजकर अपने सब गणों को बुलवा लिया। शिव अनुशासन सुनि सब आए। प्रभु पद जलज शीस तिन नाये। नाना वाहन नाना वेशा। बिहसे शिव समाज निज देखा। शिव जी की आज्ञा सुनते ही सभी चले आए और उन्होंने स्वामी के चरणों में सिर नवाया। तरह तरह की सवारियां और तरह तरह के वेश वाले अपने समाज को देखकर शिव जी हंसे। को मुखहीन विपुल मुख काहू। बिनु पद कर को बहु पद बाहू। विपुल नयन को नयन बहीना। हृष्ट पुष्ट को अति तन खीना। कोई बिना मुख का है, किसी के बहुत से मुख है। कोई बिना हाथ पैर का है तो किसी के कई हाथ पैर है। किसी के बहुत आंखें हैं तो किसी के एक आंख भी नहीं है। कोई बहुत ही मोटा ताजा है तो कोई बहुत ही दुबला पतला है।
तन कीन को अति पीन पावन को अपावन गति दरे भूषण कराल कपाल कर सब सद्य सोनित तन भरे खर स्वान सुवर सकाल मुख गण बेश अगणित को गने बहु जिनस प्रेत पिशाच जोगी जमात बरनत नहीं बने। कोई बहुत ही दुबला, कोई बहुत ही मोटा, कोई विचित्र, कोई पवित्र और कोई अपवित्र वेश धारण किए हुए हैं, भयंकर गहने पहने, हाथ में कपाल लिए हैं और सबके शरीर में ताज़ा खून लपेटे हुए हैं। गधे, कुत्ते, सुअर और सियार कैसे उनके मुख हैं। गणों के अगणित वेशों को कौन गिने। बहुत प्रकार के प्रेत, पिशाच और योगिनियों की जमातें हैं, उनका वर्णन करते नहीं बनता। नाचहि गावै गीत परम तरंगीभूत सब देखत अति विपरीत बोलहि बचन विचित्र विविधि। भूत प्रेत नाचते और गाते हैं, वे सब बड़े मौजी हैं, देखने में ही बहुत ही बेढंगे जान पड़ते हैं और बड़े ही विचित्र ढंग से बोलते हैं। जस दूलहु तसि बनी बराता कौतुक विविध होए मग जाता। यहाँ हिमाचल रचउ बिताना अति विचित्र नहीं जाए बखाना। जैसा दूल्हा है अब वैसे ही बारात बन गई। मार्ग में चलते हुए भांति भांति के कौतुक तमाशे होते हैं। इधर हिमाचल ने ऐसा विचित्र मंडप बनाया कि जिसका वर्णन नहीं हो सकता। सेल सकल जह लगी जग माही लघु विशाल नहीं बरनी सिराही। बन सागर सब नदी तलावा हिमगिरी सब कहूँ नेवत पटावा। जग में जितने छोटे बड़े पर्वत थे जिनका वर्णन करके पार नहीं मिलता तथा जितने वन समुद्र नदियाँ और तालाब थे हिमाचल ने सबको नेवता भेजा। काम रूप सुंदर तनधारी सहित समाज सहित बर नारी। गए सकल तू हिमाचल गेहा गावहि मंगल सहित स्नेहा। वे सब अपनी इच्छा अनुसार रूप धारण करने वाले सुंदर शरीर धारण कर सुंदरी स्त्रियां और समाजों के साथ हिमाचल के घर गए। सभी स्नेह सहित मंगल गीत गाते हैं। पतमहि गिरि बहुग्रह सवारई जता जोगु तह सब छाए। पुर शोभा अवलोकि सुहाई लागई लघु बिरंच निपुनाई। हिमाचल ने पहले से ही बहुत से घर सजवा रखे थे। यथा योग्य उन उन स्थानों में सब लोग उतर गए। नगर की सुंदर शोभा देखकर ब्रह्मा की रचना चातुर्य भी तुच्छ लगती थी। लघु लाग विधि की निपुणता अवलोकी पुर शोभा सही। मन बाग कूप तड़ाग सरिता सुबग सब सक्को कही। मंगल विपुल तोरण पताका केतु ग्रह ग्रह सोहई। बनिता पुरुष सुंदर चतुर छवि देखी मुनि मन मोहई। नगर की शोभा देखकर ब्रह्मा की निपुणता सचमुच तुच्छ लगती है। वन बाग कुएं तालाब नदियाँ सभी सुंदर हैं, उनका वर्णन कौन कर सकता है। घर घर बहुत से मंगल सूचक तोरण और ध्वजा पताकाएं सुशोभित हो रही है। वहाँ के सुंदर और चतुर स्त्री पुरुषों की छवि देखकर मुनियों के मन में मोहित हो जाते हैं। जगदम्बा जय अवतरी सो पुरबरनी की जाए। रिद्धि सिद्धि संपत्ति सुख नित नूतन अधिकाए। जिस नगर में स्वयं जगदम्बा ने अवतार लिया क्या उसका वर्णन हो सकता है। वहाँ रिद्धि सिद्धि संपत्ति और सुख नित नित बढ़ते जाते हैं। नगर निकट बरात सुनि आई पुरखर बरु शोभा अधिकाई।
करी बनाव सजी बाहन नाना, चले लेन सादर अगवाना। बारात को नगर के निकट आई सुनकर नगर में चहल पहल मच गई, जिससे उसकी शोभा बढ़ गई। अवगानी करने वाले लोग बनाव श्रृंगार करके तथा नाना प्रकार की सवारियों को सजाकर आदर सहित बारात को लेने चले। ये हर्षि सुरसेन निहारी, हरि देख अति भय सुखारी। शिव समाज जब देखन लागे, बिडरे चले बाहन सब भागे। देवताओं के समाज को देखकर सब मन में प्रसन्न हुए और विष्णु भगवान को देखकर तो बहुत ही सुखी हुए, किंतु जब शिवजी के दल को देखने लगे तब तो उनके सब वाहन सवारियों के हाथी घोड़े रथ के बैल आदि डर करके भाग चले। धरि धीरज तह रहे सायाने, बालक सब ले जीव पराने। गए भवन पूछे पितु माता, कहे बचन भय कंपित गाता। कुछ बड़ी उम्र के समझदार लोग धीरज धरकर वहाँ डटे रहे। लड़के तो सब अपने प्राण लेकर भागे। घर पहुँचने पर माता पिता पूछते हैं, तब वे भय से कांपते हुए शरीर से ऐसा वचन कहते हैं। कहा कही जाय न बाता, जम कर धार की धो बरियाता। बरु बोर है बस असवारा, ब्याल कपाल विभूषण छारा। क्या कहें, कोई बात कही नहीं जाती। ये बारात है, ये यमराज की सेना। दूल्हा पागल है और बैल पर सवार है। सांप कपाल और राखी उसके गहने हैं।